वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। आओ बनिए गुरसिख प्यारा दे। इस एपीसोड दे विचकार असी अपने सूझवान ते प्यारे दर्शकों जी आया आखते हैं। दर्शको, असी हर एपीसोड दे विच कोशिश ये करते हैं कि गुरमत दे इस सागर दे, गुरमत ज्ञान दे इस सागर दे विचों मोती लिया के तुहाडे सामने रखे जाण। वो प्रश्न दे रूप विच और उत्तरां दे रूप विच हुंदे ने। इस तो पहला कि असी अगले प्रतियोगी दे नाल गलबात शुरू करिए, इत्थे असी गल करना चाहवांगे साडी कौम दे अंदर सतगुरां दी बख्शिश कीती होई आनंद कारज दी परंपरा है। लेकिन अज आनंद कारज दी परंपरा नूं, उहदियां सारे वैल्यूज़ नूं, उहदी सारी कदरां कीमतां नूं साडे समाज ने, सिख समाज ने बिल्कुल भुला दिता है। कुछ परिवार ने जिहड़े कि गुरमत अनुसार आनंद कारज दी परंपरा नूं निभांदे ने, लेकिन रहत मर्यादा नूं असीं बिल्कुल भी जिहड़ा है पालन नहीं करदे, अखों ओलियां कर दिंदे आ। ਇਹ ਬੱਚਾ ਬੱਚੇ ਦੇ ਕੇਵਲ ਸਰੀਰਕ ਮਿਲਣ ਦਾ ਇੱਕ ਪਰੰਪਰਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਰਿਵਾਜ ਨਹੀਂ, ਸੰਬੰਧ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਰਿਵਾਜ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਹੈ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਨੇ ਇੱਕ ਜੋਤ 'ਚ ਪਰਿਵਰਤਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਉਸ ਜੋਤ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ 'ਚ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਤਿਆਗ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਪਿਆਰ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਸਮਰਪਣ, ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸਾਡੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ੀਆਂ ਨੇ। ਕਦੀ ਬੱਚਾ ਅਤੇ ਬੱਚੀ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਲਾਵਾਂ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਭਾਵ ਸਮਝ ਲੈਣ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਦੀ ਵੀ ਔਕੜ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਮਤ ਵਿਚਕਾਰ ਤਲਾਕ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਜਦੋਂ ਦੋ ਸਰੀਰ ਇੱਕ ਜੋਤ 'ਚ ਪਰਿਵਰਤਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਵੱਖ ਹੋਣਾ ਹੈ? ਜੋਤ ਕਦੀ ਵੱਖਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਜੋਤ ਤਾਂ ਕੇਵਲ ਜੋਤ 'ਚ ਰਲਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਵਧਾਂਗੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਰਦਾਰਨੀ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਯਮੁਨਾਨਗਰ ਹਰਿਆਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਬੜੀ ਸੰਖੇਪ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ, ਯਮੁਨਾਨਗਰ ਹਰਿਆਣਾ ਦੀ ਨਿਵਾਸੀ। ਮੈਂ ਬੀਕੌਮ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਤੇ ਸੁਣਨਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਸੁਚੱਜੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਕਿਰਨਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਕੇ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਣ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰਨ ਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਟੀਮ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਦੇ ਰਹਿਣ। ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬੜੇ ਵਿਸਤਾਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸੱਚ ਜਾਣਿਓ, ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦੂਜੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਬਾਹਵਾਂ ਬਣ ਕੇ ਜਦੋਂ ਕਾਰਜ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਸਫਲਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਵਧਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਰੂਲ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਟੋਟਲ 9 ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ, 2 ਹਿੱਸੇ ਵੰਡੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਪਹਿਲੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ 5 ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਔਰ 45 ਸੈਕਿੰਡ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਐਕਸਪਰਟ ਐਡਵਾਈਸ ਦੀ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਮਿਲਣੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿਚਕਾਰ 4 ਪ੍ਰਸ਼ਨ, 60 ਸੈਕਿੰਡ ਦਾ ਟਾਈਮ ਔਰ ਇੱਕ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਹੋਰ ਵੱਜ ਜਾਏਗੀ। ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਐਕਸਪਰਟ ਐਡਵਾਈਸ ਨਹੀਂ ਲਈ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆਪ ਦੋਨੋਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਗਰ ਰੂਲਸ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਏ ਹੋਣ ਤਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਹਾਂਜੀ, ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ, ਕਿਹੜਾ ਲੰਗਰ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਭੁੱਖ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਨੇ ਏ ਪੂੜੀਆਂ ਦਾ, ਬੀ ਰਾਜਮਾ ਚਾਵਲ ਦਾ, ਸੀ ਗਿਆਨ ਦਾ, ਡੀ ਮਿੱਠੇ ਪਕਵਾਨਾਂ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਆ ਗਏ ਨੇ ਨਾ ਇਸ ਕਰਕੇ। ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਗਿਆਨ ਦਾ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਨੂੰ ਲੌਕ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਤਰ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਗਿਆਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੰਗਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਭੁੱਖ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਰੀਰ ਲਈ ਦੁਨਿਆਵੀ ਭੋਜਨ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਤਮਾ ਲਈ
जो लंगर है केवल तो केवल ज्ञान है। वधांगे अगे दूजे प्रश्न वाल। गुरु अर्जन साहिब जी की रहनुमाई हेठ आदि ग्रंथ लिखन की सेवा किस सिख ने निभाई सी? तुहाड़ियां ऑप्शन ने बाबा बुढ़ा जी, बे भाई गुरदास जी, सी भाई कल्याणा जी, डी भाई मंझ जी। बी ऑप्शन भाई गुरदास जी। बी ऑप्शन लॉक करके देखते हैं ठीक है कि नहीं। बिल्कुल ठीक, भाई गुरदास जी दे ए जड़ी है गुरु अर्जन साहब जी की रहनुमाई हेठ आदि ग्रंथ साहब लिखन की जो सेवा सी इन्होंने निभाई से। बदांगे तीसरे प्रश्न वाल। ऑडियो क्वेश्चन है, आप जी ने सुखमणी साहब जी की बाणी विच्चों एक तुक सुनाई जा रही है, गुरबाणी विच्चों एक तुक सुनाई जा रही है, आप जी ने उसनू संपूर्ण करना है, ते ऑडियो क्लिप ऑन की जा रही है, बड़े ध्यान ना सुनना। अपनी गत मित जानो आपे, अपन संग आप प्रभु राते। तुमरी उस्तत तुमते होए, नानक अवर न जानस कोए। देखते हैं तुहाड़ा उत्तर कंप्यूटर जी किन्ना कु सहमत ने। तुमरी उस्तत तुमते होए, नानक अवर न जानस कोए। तुहाड़ा उत्तर बिल्कुल ठीक है और अपनी मधुर आवाज़ दे विचकार अपनी गत मित जानो आपे तो लैके पूरी जिहड़ी कंप्लीट कीती है नू सारी संगत नाल सांझ कर दिओ जी। अपनी गत मित जानो आपे, आपन संग आप प्रभ राते। तुमरी उस्तत तुमते होए, नानक अवर न जानस कोए। बिल्कुल ठीक। वधांगे चौथे प्रश्न वाल। ये भी आप जी नू गुरबाणी विच्चों एक तुक लई गई है और आप जी ने जिहड़ा इहदा हाईलाइट जिहड़ा शब्द है जय महाप्यान दूत जम दले, इहदे विचकार प्यान शब्द जिहड़ा है उसका हेठ लिखिया जिहड़ियां ऑप्शनस ने आप जी किहदे नाल जाना चाहोगे? ए भयानक, बे रुकना, सी पूंजी, डी गुफा। हाँ जी, ए भयानक। ए भयानक नूं लॉक करके देख दिया तुहाडा उत्तर ठीक है कि नहीं? बिल्कुल ठीक उत्तर तुसीं दित्ता है, ए राइट आंसर है भयानक। और आप जी ने मैनू लगता है कि गुरबाणी नूं समझ के बड़े तरीके दे नाल इस दा उत्तर दित्ता है। तो वधांगे पंजवें प्रश्न वाल, यानी कि इस हिस्से दे आखिरी प्रश्न वाल। पंजवां प्रश्न आप जी दी स्क्रीन ते, इत्थे आप जी नूं एक चित्र दिखाया जाना, सिख अचीवर की पहचान करनी आप जी ने, और इस चित्र तो बाद तुहानूं ऑप्शन दित्तियां जाणगियां और दसना होएगा कि यह जिहड़ी आपने चित्र देखिया है किन्ना दा है। स्क्रीन दे उत्ते आप जी नूं चित्र आ रहा। तुहाडियां ऑप्शन ने ए सरदार कुलदीप सिंह, बी सरदार बलराज सिंह, सी सरदार दविंदर सिंह, डी सरदार राजविंदर सिंह। ए ऑप्शन लग रहा है सरदार कुलदीप सिंह। मैं लॉक करा के ना करा? नहीं, लॉक कर दो, ए सरदार कुलदीप सिंह। ऑप्शन ए नू लॉक करके देख दें कि थोड़ा, क्योंकि लग रहा तो मतलब होंगे कि तुम डाउट हो, थोड़े को लाइफलाइन पई होंगी है तो फिर वरती जा सकती है। ए नू लॉक करके देख दें जी। बिल्कुल ठीक, सरदार कुलदीप सिंह जी का चित्र से और तुसी सही पहचान की इस चीज़ की। कुलदीप सिंह सोहता जी बिल्कुल, तुम पर इन्होंने बारे कुछ जानते भी हो? हाँ जी, इन्होंने यूके दे किंग नू 7 नवंबर 2022 नू सौं चुकाई सी जी। तो साढ़े दर्शक भी देख रहे हैं, पूरी डिटेल स्क्रीन के उत्ते आ रही है। He is a British Labour Councillor for Mallinckrodt and Doyle Bank on Telford and Wrekling Council, who has served as a leader of the council between 2011 to 2015. He receives a life peerage in 2022 special honour. On 2nd November 2022, he was created Baron सहोता। सरबजीत कौर जी साढ़े नाल लाइन ते जुड़े हुए ने, लेकिन घड़ी कह रही है कि ब्रेक का समा हो गया, असी लवांगे एक छोटा जा ब्रेक। ब्रेक तो बाद मेरे को एंकर सरदार हरजिंदर सिंह जी इस प्रतियोगिता नूं
सरबजीत कौर जी के नाल जारी रखेंगे। तो दर्शकों कि जायो ना, बहुत जल्दी आ रहे ने नवे प्रश्न और उन्होंने उत्तर। लेकिन आप घर बैठे आओ बनिए गुरसिख प्यारा दे परिवार का हिस्सा बन सकते हो, तो दुनिया के किसी कोने च रहिंदे हो। स्क्रीन के उत्ते एक प्रश्न पूछा जाना है और प्रश्न का उत्तर देते हुए स्क्रीन के माध्यम राही आप जी ने जल्दी तो जल्दी भेजना है। और पहले 15 के सही उत्तर जिहड़े ने अगले हफ्ते के प्रोग्राम च उन्हां दे चित्र, उन्हां दे नाम ते उन्हां दे शहर के नाम नाल असीं दिखावांगे। तो कितें वांझे ना रह जाइओ, जल्दी आ रहे हैं एक छोटे जिहे ब्रेक तो बाद आप जी दे प्यारे प्रोग्राम आओ बनिए गुरसिख प्यारा दा अगला हिस्सा लैके दिओ इजाजत। पसीना नू पसीना नहीं खुशबू पसंद है, इसीलिए सिमको स्विफ्ट मैल लॉन्ग लास्टिंग डियोस। बाकी सब बोल रहे सिमको स्विफ्ट कूल है। समीर, वाओ, जस्ट पॉइंटेड मूव, स्पेशलिस्ट एलईडी टीवी, स्मार्ट फीचर्स के साथ। महंगा होगा, खुद देख ले। बेहतरीन पिक्चर, स्टाइलिश डिजाइन, 3 साल की वारंटी। वाइबर, द एलईडी टीवी स्पेशलिस्ट। इसीलिए सिमको स्विफ्ट मैन लॉन्ग लास्टिंग डियोस। बाकी सब बोल रहे सिमको स्विफ्ट कूल है। साड़ी मां बोली पंजाबी, पढ़ पंजाबी, लिख पंजाबी, गैरतमंदा बोल पंजाबी। टुडेज ऑडियंस क्वेश्चन इज विच इंडियन ओरिजिन सिख हैज बिकम द फर्स्ट टर्बन वेयरिंग मेयर इन द यूनाइटेड किंगडम। आप जी अपने जवाब स्क्रीन ते लिखे प्रोसीजर अनुसार सानू भेज सकते हो। थैंक यू। आओ बनिए गुरसिख प्यारा, आओ बनिए गुरसिख प्यारा, आओ बनिए गुरसिख प्यारा, आओ बनिए। वेलकम बैक, निघा स्वागत है साडे सारे प्यारे ते सूझवान दर्शकों का। आओ बनिए गुरसिख प्यारा क्विज शो दे 29वें सीजन दे दूसरे एपीसोड विच ब्रेक तो बाद। ब्रेक तो पहले मेरे को एंकर सरदार कुलमोहन सिंह जी दे नाल सरबजीत कौर जी प्ले कर रहे सन, जिन्होंने 5 क्वेश्चन्स दे बिल्कुल ठीक जवाब देते सन। ते इस तो भी खूबसूरत गल कि उन्होंने एक भी लाइफ लाइन अजे यूज़ नहीं की। सो उन्हां दी दोनों लाइफ लाइन जीवितन, सैकेंड लाइफ लाइन 50-50 दी ओपन हो गई है, एक्सपर्ट एडवाइस दी वो कैरी कर रहे हैं। 6वां क्वेश्चन सरबजीत कौर जी, आप जी रेडी हो सरबजीत कौर जी? 6th question ऑफ द गेम सरबजीत कौर जी ले उन्हां दी स्क्रीन ते, विच गुरु साहब हैज़ यूज द वर्ड तरनापो इन गुरबाणी एंड वट इज़ इट्स मीनिंग। गुरबाणी विच तरनापो शब्द केड़े गुरु साहब वालों वरत्या गया है ते इसका की अर्थ है? आप जी दे ऑप्शंस, ए पहली पातशाही सुख, बी 9वीं पातशाही जवानी, सी 5वीं पातशाही टिकाणा, डी 9वीं पातशाही बुढ़ेपा। केड़ी ऑप्शन आप जी नूं ठीक लगती है सरबजीत कौर जी? स्टडी कीता है दे बारे? बी ऑप्शन नाल जाना चाहांगी, 9वीं पातशाही जिहदा अर्थ है जवानी। तरनापो लफज का जिहड़ा अर्थ तुसी जवानी सिलेक्ट कर रहे हो ते 9वें पातशाह ने यूज किया। असी बिल्कुल देर नहीं लावांगे जी, प्लीज लॉक किया जाए जी।
ऑप्शन बी नू लॉक कीता और सरबजीत कौर जी का ये जवाब भी ठीक हो गया। साढ़े दर्शक जेड़े घर बैठे बड़े गौ दे नाल सरबजीत कौर जी की परफॉर्मेंस नू वाच कर रहे हैं, वह भी आनंद माण रहे हैं। और सैवंथ क्वेश्चन हुण सरबजीत कौर जी लई उन्हां दी स्क्रीन ते। इन अक्टूबर 2022 ए सिख सोल्जर स्टैचू क्रिएटेड बाय आर्टिस्ट तरनजीत सिंह was unveiled in which city of UK to honor the contributions of the Sikh community in several wars they fought on behalf of the British Empire? October 2022 vich British samraj di tarfo ladiyan gaiyan kai jangaan vich Sikh bhaichare de yogdan da sanman karan layi UK de kis shahar vich kalakar Taranjit Singh dwara banai gayi ik Sikh sainik di murti da udghatan kita gaya si? आप जी दे ऑप्शंस ए बर्मिंगम, बी लेसेस्टर, सी कैम्ब्रिज, डी मैनचेस्टर। केड़ी ऑप्शन आप जी नु ठीक लगती है सरबजीत कौर जी? मैं बी ऑप्शन नाल जाना चाहवांगी, लेसेस्टर। बी ऑप्शन लेसेस्टर दे नाल आप जाना चाहते हो? अगर आप जी कॉन्फिडेंट हो तो असी देर नहीं लगावांगे जी, प्लीज ऑप्शन बी नु लॉक किया जाए और देखते हैं कि सरबजीत कौर जी अगे प्रोसीड कर पा रहे हैं या नहीं। And she is very correct. बिल्कुल ठीक जवाब आ गया है जी, बी ऑप्शन। इत्थे एक स्टैचू जड़ा है अनवील किया गया है सिखां दे सन्मान वजो। और एट्थ क्वेश्चन आ गया है जी, बड़े नज़दीक पहुँच गए हैं सरबजीत कौर जी टाइटल विनिंग दे। ऑडियो क्वेश्चन, आइडेंटिफाई द वॉयस ऑफ रागी सिंह जी, रागी सिंह जी की आवाज़ की पछाण करो। ऑडियो क्लिप प्ले की जाए। जान ले हो मान माही प्रीतम, जान ले हो मान माही अपने सुख चाही। ऑडियो सुनी आप जी ने शब्द दी तुक? हां जी। ऑप्शनस आ गए आप जी दे सामने, ए डॉक्टर अलंकार सिंह जी पटियाला, बी सरदार दया सिंह जी ऑस्ट्रेलिया, सी डॉक्टर गुरिंदर सिंह जी बटाला और डी भाई दविंदर सिंह जी दरबार साहब अमृतसर। केड़ी ऑप्शन आप जी नू सरबजीत कौर जी ठीक लगती है? मैं लाइफलाइन लेना चाहवांगी एक्सपर्ट एडवाइस। एक्सपर्ट एडवाइस लई साढ़े नाल अज हरलीन कौर जी टोटनहैम कैनेडा तो जुड़ रहे हैं। मैं हरलीन कौर नू रिक्वेस्ट करांगा कि सरबजीत कौर जी जेड़े इस क्वेश्चन ते आके रुक गए हैं, वॉयस वो आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, सो आप जी प्लीज़ इन्हां नू ठीक जवाब दस के गेम में अगे वधा सकदे हो। इट्स ओवर टू हरलीन कौर। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सरबजीत कौर जी, मेरे कंसिडर्ड ओपीनियन विच ए आवाज़ डॉक्टर गुरिंदर सिंह जी बटाला दी है। आई थिंक मैं ए आवाज़ सुनी हुई है तो मैं कॉन्फिडेंट हाँ कि ए आवाज़ डॉक्टर गुरिंदर सिंह जी बटाला दी है। सरबजीत कौर जी, आप जी ने हरलीन कौर जी की एडवाइस सुनी है, कि आप जी उन्होंने नाल सहमत हो? आप जी के मन में कुछ इस तरह चल रहा सी? हाँ जी हाँ जी, ए या सी च कन्फ्यूजन लग रहा सी। ओके, तो कन्फ्यूजन दूर हो गया जी? सी ऑप्शन नाल जाना चाहवा। ओके, सी ऑप्शन आप जी नूं हुण जिहड़ा उन्होंने दस्या है, आप जी के मन च भी कुछ कन्फ्यूजन सी, कन्फ्यूजन क्लीयर हो गया, सो ऑप्शन सी नूं असी लॉक करके देखते हैं। और बिल्कुल ठीक जवाब है, ए डॉक्टर गुरिंदर सिंह जी बटाला जी की वॉयस सी। तो असी फिर मिलकर धन्यवाद कर लिए जी हरलीन कौर जी का। थैंक यू हरलीन कौर जी। थैंक यू मैम, यू आर वेरी वेलकम एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द रेस्ट ऑफ द शो। वध गए लास्ट क्वेश्चन ऑफ द गेम सरबजीत कौर जी लई, और बड़ा टेस्टिंग टाइम आ गया है सरबजीत कौर जी लई। देखते हाँ कि नाइन्थ क्वेश्चन का जवाब किस तरह दे के साड़ी टीम दी और साढ़े सारे दर्शकों की खुशी नू वधाउणगे। इन डिसंबर 2022 विच टू स्टेट्स बिकेम द 15th एंड 16th स्टेट्स इन द US टू इंक्लूड इंफॉर्मेशन अबाउट सिखिज्म, सिख प्रैक्टिसेस एंड ट्रेडिशंस इन दियर सोशल स्टडीज सिलेबस? दिसंबर 2022 विच केड़े दो राज अमरीका दे 15वें अते 16वें राज बन गए हैं
जिन्हां ने अपने समाजिक अध्ययन के सिलेबस में सिख धर्म सिख अभ्यासां अते परंपरावां बारे जानकारी शामिल की है। आप जी दे ऑप्शन ए टैक्सास एंड वाशिंगटन, बी कैलिफोर्निया एंड फ्लोरिडा, सी उटा एंड मिसिसिपी या डी न्यू जर्सी एंड एरीजोना। केड़ी ऑप्शन आप जी नूं ठीक लगती है? सरबजीत कौर जी बड़े ध्यान नाल। मैं कंफ्यूजन च हैगी आ, मैं लाइफलाइन लेना चाहांगी। ओ आप जी कंफ्यूज्ड हो और लाइफलाइन लेना चाहते हो, तो 50-50 दी लाइफलाइन आप जी दी जीवित है। असी कंप्यूटर जी नूं रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि दो गलत ऑप्शन इहदे विचों मिटाते जाण ताकि आप जी कुछ डिसीजन लै सको। प्लीज़ दो गलत ऑप्शनस डिलीट किए जाण जी। सरबजीत कौर जी आप जी लई बी और डी ऑप्शन मिटाते गए, ए टैक्सास एंड वाशिंगटन और सी उटा एंड मिसिसिपी अवेलेबल हैं। आप जी केड़ी ऑप्शन नाल जाना चाहोगे? ए एंड सी चो केड़ी ऑप्शन आप जी सिलेक्ट करना चाहोगे? ए ऑप्शन नाल जाना चाहवांगी। ए ऑप्शन नाल जाना चाहोगे? जल्दी दे नाल ए ऑप्शन लॉक किया जाए जी, टैक्सास एंड वाशिंगटन। कंप्यूटर जी सानू दसो कि सरबजीत कौर जी टाइटल विन कर पा रहे हैं या नहीं। बट आप जी टाइटल विन नहीं कर सके क्योंकि सी ऑप्शन जेड़ा सी वो ठीक सी। आप जी ने एक किधरे भुलेखा खा के सिलेक्ट कर लिया। सो असी आज इतो आप जी नू टाइटल तो नहीं दे सकांगे, पर आप जी दी परफॉर्मेंस देख के साडे जेड़े दर्शक हैं वो बड़े घर बैठे आनंदित होए होंगे। साड़ी सारी टीम वालों आप जी नू मुबारकां कि तुसी अज इतो 8 क्वेश्चनों के जवाब दे के प्राइज़ विन करके जा रहे हो। सिमको वालों साढ़े मेन स्पॉन्सर सन जेड़े, और वाइबर टीवी वालों आप जी नू गिफ्ट एम्पर और कैश प्राइज दिता जा रहा है। प्लीज़ एक्सैप्टिड प्राइज़ देने लई मैं रिक्वेस्ट कर रहा सरदार अमरजीत सिंह जी रहेजा, ते नाल ही साढ़े टीम वालों सरदार बलतेज सिंह जी आप जी नू ये प्राइज़ ऑफर कर रहे हैं। प्लीज़ एक्सैप्ट, थैंक यू। आओ बनिए गुर सिख प्यारा, आओ बनिए गुर सिख प्यारा। साडे अगले कंटेस्टेंट हैं सरदार हरजीत सिंह जी रांची झारखंड तो। जी आया सरदार हरजीत सिंह जी, अपने बारे साडे दर्शकों नाल सांझ पाओ। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। हरजीत सिंह रांची झारखंड तो, कॉमर्स ग्रेजुएट। इस प्रोग्राम से आने वास्ते मेरे पोती ते पोते ने मैं प्रेरित किया क्योंकि असं इकट्ठे बह के प्रोग्राम देखते हाँ, तो उन्होंने रिक्वेस्ट से मैं ABGP टीम को रिक्वेस्ट की, उन्होंने वाइल्ड कार्ड दिता तो मैं इससे पार्टिसिपेट कर रहा। मेरे हॉबीज क्रिकेट खेलना, क्रिकेट मैचेस देखना, ज़्यादा तो ज़्यादा हिस्टोरिकल गुरुद्वारे के दर्शन करना, उन्होंने बारे जानकारी प्राप्त करना। तुहाडे पोते ते पोती ने तुहानू एनकरेज किया क्योंकि तुसी उन्हां नाल मिल के शो देखते हो, ते नाल ही वाइल्ड कार्ड एंट्री नाल आयो क्योंकि तुसी लगातार 1 साल तो ऑडियंस क्वेश्चन दे जवाब दे रहे हो। बहुत अच्छे, साडे बाकी दर्शकों लई एक बड़ा अच्छा इंस्पिरेशनल तुहाडी ये कमेंट सन। सो असी आप जी दे नाल सरदार अजीत सिंह जी गेम शुरू कर रहे हैं। गेम दे रूल्स शॉर्टेज में दस दें आप जी नू, देयर विल बी 9 क्वेश्चंस इन ऑल, 5 पहले लेवल ते होंगे, 1 लाइफ लाइन जिहड़ी आप जी कैरी भी कर सकते हो एक्सपर्ट एडवाइस दी, आप जी नू अवेलेबल होएगी। लेवल 2 ते एक होर लाइफ लाइन 50-50 दी ऐड हो जाएगी। 4 क्वेश्चन होंगे, 45 सेकेंड्स का टाइम पहले लैवल से आंसर देने लई और 60 सेकेंड्स का टाइम दूसरे लैवल से आंसर देने लई। सो आरंभ करते हैं जी, इफ यू आर कंफर्टेबल, रेडी हो जी? हाँ जी। गुड। सो पहला क्वेश्चन सरदार हरजीत सिंह जी लई उना दी स्क्रीन ते, विच रूल हैज़ बीन फॉलोड कंसिस्टेंटली इन द वर्सेज ऑफ गुरु नानक साहेब टू गुरु तेग बहादुर साहिब। गुरु नानक साहब तो गुरु तेग बहादुर साहब जी की बाणी विच केड़ा नियम एक सारता नाल चलिया है? ऑप्शन साहब जी लई ए महला, बी सिरलेख ऑफ रॉक,
राग दा सिरलेख, सी नानक पद, डी ऑल ऑफ दीज, इस सारे ही डी ऑल ऑफ दीज, ऑल ऑफ दीज। आप जी कहना चाहते हो कि ये नियम थ्रू आउट गुरु ग्रंथ साहिब विच फॉलो किया गया है। सो जल्दी दे नाल लॉक कर दें जी, डी ऑप्शन लॉक किया और ये बिल्कुल ठीक है। सो इस तो एक बड़ा अच्छा मैसेज गया है कि ये नियम अगर गुरु ग्रंथ साहिब विच फॉलो किए गए तो असी किसी भुलेखे जिंदगी ना पाइए कि गुरु ग्रंथ साहिब के अलावा कोई गुरबाणी नहीं हो सकती, क्योंकि गुरु ग्रंथ साहिब के विच ये नियम कंटीन्यूअसली फॉलो किए गए। सो हरजीत सिंह जी, साढ़े शो का समा अज इतने समाप्त हो गया। असी दर्शकों को इजाजत ले रहे हैं, अगले हफ्ते नैक्सट संडे इसी टाइम पर इसी चैनल पर हरजीत सिंह जी के नाल असी गेम नू कंटिन्यू रखांगे। सो साढ़े दर्शकों ने सिनेमर बेनती है कि जरूर वॉच करना है हरजीत सिंह जी की परफॉर्मेंस नू। साढ़े अज तक दे लगभग 400 एपीसोड्स यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, आप जी देख के शेयर करके गुरमत प्रचार के काम में सहयोगी हो सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद, रब राखा, अपना ख्याल रखियो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।